अगर आपसे सऊदी पता करें ना कि कौन सी फ़िटिंग लेके आऊँ, तो आप आंखें बंद करके शिरका तोफ़ल का नाम ले सकते हैं। ठीक है, मैं ज़्यादातर शिरका तोफ़ल का ही सामान मंगाता हूँ। बड़ी ज़बरदस्त इसकी बिल्ड क्वालिटी है। उस्ताद हज़रात, आप कौन सी फ़िटिंग मंगाते हैं? तो आप कमेंट करके लाजमी बताइएगा। मैं शिरका तोफ़ल की फ़िटिंग मंगाता हूँ। आप ये इसकी चेक करें बिल्ड क्वालिटी। अगर ये फ़िश है, इसके देखें, ये पॉइंट देखें कितने खुले डुले हैं। इसमें 2 सिता मिली की सिल्क भी आप लूप कर सकते हैं। उसके बाद आप ये चेक करें, मुफ्ता रुबाई है, इसमें अगर आप सिता मिली का पॉइंट बनाना चाहें तो वो भी इसमें लग जाएगा आसानी से। ठीक है, उसके बाद ये मुफ्ता मुकेफ़ है, आप चेक करें इसकी बिल्ड क्वालिटी सही है। इसमें 18 मिली की केबल भी लग जाएगी। देखिए, बहुत ज़बरदस्त किस्म का इसकी बिल्ड क्वालिटी है। तो आप आंखें बंद करके ये मंगा सकते हैं। उस्ताद हज़रात कौन सी मंगाते हैं, लाजमी कमेंट करके बताइएगा।